साइक ग्रेड 3 50 WPM टाइपिंग डिक्टेशन स्टार्ट। प्रशंसकों और आलोचकों दोनों का प्राय यह कहना है कि कई कारणों से न्यायतंत्र में दरारें और श्रांति के चिन्ह दिखाई देने लगे हैं। अतः यह आवश्यक हो गया है कि स्थिति को सुधारने के लिए तत्परता और साथ ही दक्षता के साथ उपाय किए जाएं। विधि के अनुसार न्याय की लगभग अपरिहार्य अकुशलता को समाप्त करना ही काफी नहीं होगा। लेकिन जब तक व्यक्तिवाद को, जिस पर वर्तमान आदर्श आधारित है, वांछनीय समझा जाता रहेगा, तब तक दूरगामी परिवर्तन करना निश्चित रूप से असंभव है। जब तक सामान्य हित के ऊपर व्यक्तिगत हित को वरीयता प्राप्त होती रहेगी, तब तक सिविल और दांडिक दोनों प्रकार के न्याय एक बड़ी सीमा तक दक्ष और अपर्याप्त बने रहेंगे। जो लोग न्यायिक अदक्षता की बात करते हैं, वे सामान्यतया इस संकल्पना के अत्यंत कृत्रिम अर्थ से अवगत नहीं हैं। विधि सिविल वादों में दक्ष होती है जब निर्णय और उसके कार्यान्वयन के आदेश शीघ्र हो जाते हैं। उसके पश्चात दक्षता उसका प्राथमिक ध्येय नहीं रह जाती। लोकोपकारवाद के फलस्वरूप, जो कि वर्तमान व्यक्तिवाद का आवश्यक उपसाध्य है, न्यायिक निर्णय को लागू करने के मार्ग में दुनिया भर की बाधाएं उठ खड़ी होती हैं। देनदार या तो प्रक्रियागत विलंबों का लाभ उठाकर अपनी संपत्ति किसी को हस्तांतरित कर देता है, या डिक्री के निष्पादन से औपचारिक छूट प्राप्त करना चाहता है, और इस प्रकार उसकी संपत्ति
लेनदार की पहुंच से परे हो जाती है। देनदार के शरीर को तो आप हाथ लगा ही नहीं सकते। इस संबंध में पिछली शताब्दियों की विधि जो अस्थायी गिरफ्तारी और कर्ज की वसूली के लिए कारावास को अपेक्षाकृत अधिक मान्यता देती है, निश्चित रूप से अधिक दक्ष थी, लेकिन पुराने कानून को पुनर्जीवित करने का तो अब कोई प्रश्न ही नहीं है। देनदार की आर्थिक विपन्नता विधि की दक्षता को पराजित करने के लिए विद्यमान रहेगी ही, और यह बेहिचक कहा जा सकता है कि विधि को न्याय की प्रत्येक हत्या के लिए अनन्य रूप से दोषी ठहराया जाता रहेगा। जहां तक आपराधिक विधि का प्रश्न है, स्थिति कुछ उल्टी है। अपराधी के विरुद्ध एक बार निर्णय हो जाए तो फिर उसका निष्पादन कहीं अधिक निश्चित हो जाता है, किंतु निर्णय लेने की प्रक्रिया में व्यक्ति के प्रति सरोकार बराबर दृष्टिगोचर होता है। सुसंगत उपबंध न केवल प्रक्रियात्मक रक्षोपाय माने जाते हैं, बल्कि महत्वपूर्ण संवैधानिक अधिकार भी हैं। वे सचमुच संवैधानिक अधिकार हैं जिन्हें शताब्दियों के रक्तपात के बाद प्राप्त किया गया है, और किसी लोकतंत्र में उन्हें त्यागने की बात गंभीरता पूर्वक नहीं सोची जा सकती। पूर्ण विराम स्टॉप।